चलिए देखते हैं, धरती पर पहले अंडा आया या मुर्गी। वारविक और शेफील्ड विश्वविद्यालयों के रिसर्च के अनुसार मुर्गी के अंडे मुर्गी के अंडाशय में पाए जाने वाले एक विशिष्ट प्रोटीन से बनते हैं। शेफील्ड यूनिवर्सिटी के लोगों के साथ काम करने वाले शेफील्ड विश्वविद्यालय के डॉक्टर कॉलिन फ्रीमैन ने कहा, लंबे समय से यह संदेह हुआ था कि अंडे पहले आए थे, लेकिन अब हमारे पास वैज्ञानिक प्रमाण है जो दिखाता है कि वास्तव में मुर्गी पहले आई थी। ब्रिटिश शोधकर्ताओं का कहना है कि मुर्गी पहले आनी चाहिए क्योंकि अंडे की बनावट मुर्गी के अंडाशय में पाए जाने वाले प्रोटीन से ही संभव है। उन्होंने कहा, प्रोटीन की पहचान पहले की गई थी और यह अंडे की बनावट से जुड़ा हुआ था, लेकिन इसे बारीकी से जांचकर हम देख सकते हैं कि यह प्रक्रिया को कैसे नियंत्रित करता है। प्रोटीन, जिसे ओवक्लाडिन 17 OC17 कहा जाता है, वह मुर्गी के अंडे के आवरण को तेजी से बनाने का कार्य करता है। वैज्ञानिकों ने एडिनबरा में स्थित हेक्ट्रूड नामक एक सुपर कंप्यूटर का इस्तेमाल किया ताकि अंडे के बनावट को बारीकी से देखा जा सके। बारीकी से देखने के बाद यह दिखा कि OC17 अंडे की बनावट की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। प्रोटीन कैल्शियम कार्बोनेट को कैल्साइट क्रिस्टल में ढकता है जो अंडे के आवरण को बनाता है और 6 ग्राम आवरण हर 24 घंटों में बना देता है। अंत में वैज्ञानिकों ने निष्कर्ष निकाला है कि मुर्गी पहले आई थी, अंडा नहीं, क्योंकि प्रोटीन जो अंडे के गोले को बनाता है वो केवल मुर्गियों द्वारा ही निर्मित किया जा सकता है। आज के वीडियो में बस इतना ही। इस प्रकार के और वीडियो देखने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को हिट कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। थैंक यू।